हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में बीमारी की छुट्टी के लिए एप्लीकेशन या प्रार्थना पत्र लिखना सीखेंगे। तो सबसे पहले लिखेंगे सेवा में प्रधानाचार्य महोदय। यहाँ आप अपने स्कूल का नाम लिखेंगे। विषय विषय यहाँ सर्दी और खांसी के कारण आवेदन पत्र। अगर आपको बुखार है तो यहाँ पर बुखार लिखेंगे। फिर लिखेंगे महोदय, निवेदन यह है कि मैं कल से बीमार हूँ, इसलिए मैं आज स्कूल नहीं आ पाऊँगा या पाऊँगी। डॉक्टर ने कहा है कि मुझे वायरल फ्लू हो गया है, इसलिए मुझे कम से कम 1 दिन के लिए घर पर आराम करना चाहिए। कक्षा में मेरी उपस्थिति से अन्य छात्रों को भी सर्दी खांसी हो सकती है, अतः आपसे निवेदन है कि कृपया मुझे 1 दिन का अवकाश, यहाँ पर डेट डालेंगे, दें। धन्यवाद। आपकी आज्ञाकारी छात्रा या छात्र। उसके बाद नाम लिखेंगे, कक्षा लिखेंगे, रोल नंबर लिखेंगे, तारीख यानी डेट लिखेंगे। अगर फ्रेंड आपको यह आवेदन पत्र पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।